अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज हम रिटन टेस्ट के रिज़ल्ट के बारे में बात करेंगे कैनाल पटवारी की। तो उससे पहले जो है वो तमाम से रिक्वेस्ट है कि जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लें। अगर इसके कंटेंट की बात की जाए तो उधर जो है वो डेली बेसिस पे लेक्चर होते हैं, जैसा कि ये ZTBL जो ज़राई तरक्याती बैंक है, इनका पास्ट पेपर, उसकी स्लिप कैसे डाउनलोड करनी है, करंट अफेयर हर रोज़ का, और हर रोज़ का जो है वो आपका लेक्चर सीरीज स्टार्ट हो रही है, ये आप देख सकते हैं। तो ये जो है वो लाजमी आप चैनल के साथ जुड़े, इंशाल्लाह लाजमी आपको फ़ायदा होगा। अगर हम प्लेलिस्ट की बात करें तो इसमें जो है वो स्टार्ट पे जो करंट अफेयर हैं वो सीरीज स्टार्ट की है हर रोज़ की। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट जो कैनाल पटवारी है उसकी इंफॉर्मेशन है। नेक्स्ट जो डेली के जो है वो लेक्चर्स हो रहे हैं, 7 टेस्ट हो रहे हैं, इसकी इंफॉर्मेशन है। PHP का जो पेपर हुआ था, PPSC के बारे में इंफॉर्मेशन, जितनी मतलब कि पेपर्स वगैरह हो रहे हैं उनके बारे में जो है वो गाइडलाइंस मिलती हैं, और जो भी सीट्स आती हैं उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एजुकेशनल क्राइटेरिया जो भी होता है उसके बारे में बात होती है। तो लाजमी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इंशाल्लाह जो है वो आपको फ़ायदा होगा, और वीडियो को भी लाइक कर दिया करें। तो आज हम रिटन रिज़ल्ट की बात करेंगे जो है वो 1/7/2024 को जो आया था, मतलब कि कल जो अनाउंस हुआ था। तो इसमें देखते हैं कि जो है वो 2023 का जो है वो रिवाइज्ड रिटन टेस्ट रिजल्ट फॉर द कैनाल पटवारी लोअर जेहलम कैनाल सर्कल सरगोदा का जो है वो ये रिजल्ट आया है। तो इसको जो है वो मैंने ओपन किया है और देखते हैं कि जो है वो क्या कंडीशन है। तो ये एक जो है वो कैंडिडेट था मोहम्मद फैसल हयात सन ऑफ खिजर हयात, जिसका रोल नंबर ये है। इसका क्या हुआ है कि मतलब कोई प्रॉब्लम आ गया ड्यूरिंग OMR चेकिंग में। तो इन्होंने क्या किया कि फिर मैनुअल इसका पेपर चेक किया और बाद में जो है वो इसको सीरियल नंबर 361 पे जो है वो शॉर्ट लिस्ट किया है। तो नेक्स्ट बात कर लें, इसकी जो टोटल सीट्स हैं वो हमारे पास जो है वो 73 सीट्स हैं, जिनमें 11 जो है वो रिजर्व फॉर द वुमेन कोटा, ये कोटा के लिए, 4 सीट जो है वो मिनोरिटी कोटा के लिए, और 2 सीट जो है वो स्पेशल पर्सन कोटा के लिए, और 15 सीटें जो है वो रिजर्व फॉर एम्प्लॉयर्स चिल्ड्रन, ये जो एम्प्लॉय का कोटा है उनका जो है वो जिनका बेसिक स्किल 1 से 5 तक है उनके लिए है। तो ये टोटल जो है वो टेस्ट में जो है वो पास कैंडिडेट हैं वो हमारे पास 634 हैं, यानी कि 73 सीट्स पे 637 जो है वो उन्होंने पास किया है। नेक्स्ट क्या है कि जो इंग्लिश का जो है वो टाइपिंग टेस्ट है उनका जो है वो ये होगा नेक्स्ट, और ये जो पेपर है ये 29/10/2023 को जो है वो कंडक्ट किया गया था। और इंग्लिश का जो टाइपिंग है टेस्ट है वो कह रहे हैं कि आपको जो है वो SMS और ईमेल के थ्रू बता दिया जाएगा। और सेकंड बात आपने ये याद रखनी है कि जितने भी रिजल्ट आए हैं ये आपके डायरी नंबर के लिहाज से आए हैं, मतलब कि आपका जिनका डायरी नंबर पहले है उनका पहले आ गया, जिनका बाद में है, या जिसे आप कह लें कि रोल नंबर वाइज। ये नहीं है कि मतलब कि ये कोई मेरिट, मतलब ये बताने का मकसद ये है कि ये मेरिट वाइज नहीं है। या अगर कोई लड़का है वो एंड पे चला गया, लेट्स सपोज अगर हम इसे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो एंड पे जो लड़का है वो ये ना कहे कि जी मैं तो एंड पे आ गया हूँ, मेरा तो कुछ बनना ही नहीं है। ये ऐसा कोई जो है वो नहीं। जैसे ये देखें, ये 72-250 है, 72-273, 72-279, 72-285, मतलब ये ऑनवर्ड सेंडिंग ऑर्डर में जो है वो आपके जो डायरी नंबर के लिहाज से या रोल नंबर के लिहाज से चल रहे हैं। तो लेट्स सपोज एक स्टूडेंट है जो कि एंड पे है, जैसे कि ये हम देख लेते हैं मोहम्मद तैयब है आजिज अहमद का, तो ये इसका तो आ गया 634। तो ये परेशान हो जाएगा जी मेरा जो है वो नाम एंड पे क्यों है। तो आपको ज़रा भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये हो सकता है कि आपका इधर तो नाम एंड पे हो लेकिन आपके मेरिट जो है वो टॉप पे हो, तो इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। तो इस जो है वो रीजन का या इस सर्कल का जो है वो काफ़ी मतलब कि पासिंग रेशो ज़्यादा रही है। तो ये जो है वो वुमेन कोटा के अंडर जो है वो 94 जो है वो कैंडिडेट्स वुमेन कोटा के जिन्होंने जो है वो क्वालिफाई किया है रिटन टेस्ट। आगे जो है वो मिनोरिटी कोटा की बात करें तो वो सिर्फ एक ही कैंडिडेट है जिसका सीरियल नंबर 445 है ओपन मेरिट में भी, और उसने जो है वो क्वालिफाई किया है अगेंस्ट मिनोरिटी कोटा।
स्पेशल पर्सन में जो है वो 12 कैंडिडेट्स है जिन्होंने जो है वो क्वालिफाई किया है, और एम्प्लॉयज चिल्ड्रन में जो है वो ओनली 6 कैंडिडेट्स जिन्होंने जो है वो क्वालिफाई किया है। नेक्स्ट जो है वो कह रहे हैं कि इसमें जो वो आप पढ़ भी सकते हैं कि जितना भी जो है वो कंपाइल किया गया ये सेंडिंग ऑर्डर के लिहाज से किया गया है, इसमें कोई और बात नहीं है, परेशान होने की बात नहीं है। तो ये केस जो है वो 20G2023 था, और इंशाल्लाह इसके जल्दी टाइपिंग टेस्ट होगा। और अगर आपने टाइपिंग के टिप्स एंड ट्रिक्स देखने हैं तो वो आप जो है वो चैनल को विजिट कर लें, और मैं जो है वो एंड स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगा। तो आई होप आपको समझ आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।